हेलो गाइस, आ गया हूं मैं एक और नए मजेदार प्रैंक के साथ। जी हाँ, मैं हूं पवन बैरवानी एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल जोर का झटका। आज का हमारा प्रैंक होने वाला है ये यस, डॉग प्रैंक, डॉग बार्किंग प्रैंक। और हमारा टारगेट होगा गर्ल्स, और गर्ल्स के बहुत ही क्यूट क्यूट रिएक्शन आने वाले हैं। बहुत ही मजा आने वाला है इस प्रैंक के साथ। तो आपका टाइम ज्यादा वेस्ट नहीं करता हूं ले चलता हूं आपको प्रैंक की तरफ और मिलता हूं आपको प्रैंक के बाद। ओके बाय, चल कैमरा घुमा ले। नहीं डरे, सही में नहीं डरे, पक्का नहीं डरे। आयुष्यो गजब बेइज्जती है। अरे यार, फिर हमारा प्रैंक वेस्ट हो गया। मतलब पूरा प्रैंक हो रहा है। आए तो कर दीजिए सब मिलके। ठीक है, हमारा चैनल है जोर का झटका प्रैंक चैनल यूट्यूब पर। क्या कर रहे हो भाई यार? आपको मालूम पड़ेगा था कभी? अच्छा चल देख लेता कैमरा कहाँ है। पूरा आया तो कर दो सब जने मिलके। वो देखो पीछे डस्टबिन के पीछे साइड में छोटा आया कर दो। वो देख कैमरा शूट हो रहा है, तुम्हारा रिएक्शन हो रहा है। अरे रुको, आया तो कर दो उनको, आया तो कर दो। को रिकॉर्डिंग हो रही है, प्रैंक शूट हो रहा है। वो देखो कार के पीछे। एक बार बाय कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? प्रैंक कर रहे हैं हम, यूट्यूब पे रहे हमारा चैनल, दिक्कत तो नहीं है? आया कर दीजिए कैमरे में, वो लड़का खड़ा। हेलो दोस्तों मजा आया, क्या शानदार प्रैंक हुआ, क्या मस्त मस्त रिएक्शन लोगों को देखने को मिले। डॉग से डरते हैं बहुत लोग, मजा आता है। डॉग कोई भौंकता है तो कुत्ता। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें जोर का झटका चैनल को। और अपने फ्रेंड सर्कल में ज्यादा से ज्यादा फैमिली दोस्तों सबको शेयर करते रहे, ठीक है? और मेरे साथ इसी चैनल में बंदे रहे, आपको और भी अच्छी अच्छी मजेदार वीडियो प्रैंक्स देखने को मिलेंगे। तो जल्दी मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, गुड बाय, लव यू। कहाँ जा रहे हो?
अरे नए प्रैंक की तैयारी करने, जिंगल बेल क्रिसमस डे आ रहा है, ध्यान रखिए, क्या पता अगले शिकार आप हो जाए मेरे। ओके बाय दोस्तों।